لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وآله الطاهرين. أما بعد، فقد قال مولانا علي بن الحسين زين العابدين عليهم السلام: ما كان بمكة والمدينة 20 رجلا يحبنا. آج کی یہ پوری شب آپ حضرات نے منسوب کی ہے امام زین العابدین سلام اللہ علیہ سے. عام طور پر ہونا تو یہی چاہیے کہ مجلس الگ چیز ہے، تقریر الگ چیز ہے. تقریر میں بس مصائب 15-20 منٹ کے اور اس کے بعد انجمنوں کو وقت ملنا چاہیے. اور یہ بات واقعاً جائز ہے جو ابھی انہوں نے کہا کہ شروع میں ہم لوگ وقت لے لیں اور بعد کی جو انجمنیں آتی ہیں ان کے پاس وقت نہیں بچتا. تو عزاداری اس کو نہیں کہتے کہ ہم نے کتنی دیر پڑھا، عزاداری یہ ہے کہ سب کو برابر سے موقع. دو ایک چیزیں میں امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں بس مقدمتاً کہنا چاہتا ہوں. دیکھیے، یہ سماج جس میں رسول اللہ آئے تھے اتنا گرا ہوا سماج تھا کہ جہاں لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، ہے نا. لیکن رسول اللہ نے اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے اس سماج کو کافی بلندی عطا کی. مگر اس کے باوجود وہ معاشرہ اس بلندی پر باقی نہیں رہ سکا. رسول اللہ کی وفات کے بعد اب یہ سماج پھر گرنا شروع ہوا، یہاں تک کہ اسی نبی کی بیٹی کا گھر جلا دیا گیا. اس کے بعد یہ سماج اور گرا اور گرا، یہاں تک کہ ان کے نواسے کے نیچے سے مسلح کھینچا گیا یہ کہہ کر کے کہ السلام علیکا یا مذل المؤمنین. یہ جو بستر کھینچنے کی روایت اور جس کی یاد میں آپ نے یہ منعقد کیا ہے نا، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. ہمارے امام حسن سلام اللہ علیہ کے نیچے سے مسلح کھینچا گیا ہے. یہ سماج اور گرا، گرتے گرتے یہاں تک آیا کہ کربلا میں اتنے سارے مسلمان تھے نا دنیا میں، کربلا میں امام حسین کے ساتھ کتنے لوگ آئے. ہم لوگ پڑھ دیتے ہیں 72 آدمی، لیکن بھیا غور تو کرو، 72 میں تو اچھے خاصے اپنے گھر کے لوگ تھے، عوام کتنی تھی یہ ایک سوال کی جگہ. امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہو گئی محرم سن 61 میں، امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت ہوئی ہے محرم سن 95 میں، یعنی 34 سال امام سجاد علیہ السلام رہے ہیں. اور سماج کا حال یہ ہے، میں نے جو روایت سنائی ہے نا وہ سن لیجئے. پہلے رسول اللہ کے زمانہ آپ نے دیکھ لیا بہت جلدی جلدی، امام حسن، امام حسین، امام زین العابدین علیہ السلام کا زمانہ آتے آتے یہ سماج اتنا پستی میں جا چکا تھا، حتیٰ کہ آج آپ بیٹھے ہیں نا، ہاں، کھل کے مجلس نہیں کر سکتے، بیٹا اپنے باپ کو رو لے. یہ ہے امام زین العابدین کہ بیٹا اپنے باپ کو رو نہیں سکتا تھا صاحب. یہ چنانچہ امام سجاد علیہ السلام اب اپنے زمانے کے لیے فرماتے ہیں: ما بمکہ والمدینہ 20 رجلا یحبنا. مکہ اور مدینہ ملا کے 20 آدمی نہیں تھے جن کو واقعی ہم سے محبت ہوتی. اور کیا واقعی مکہ 20 سے زیادہ تو گھر ہی کے لوگ ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دعویٰ کرنا اور ہے، واقعی محب ہونا اور ہے.
जैसे मुहिब इमाम चाहते थे, क्या फरमाया, मक्का और मदीना मिला के 20 आदमी नहीं थे जिनको वाकई हमसे मोहब्बत हो। उस माहौल में इमाम की ज़िम्मेदारी है समाज को सुधारना, इमाम की ज़िम्मेदारी है लोगों को दीदार बनाना। जिस समाज का ये हाल हो उस समाज को कैसे इमाम सज्जाद बचा सकते हैं, बोलिए। ना मजलिस कर सकते हैं, ना हौजा कायम कर सकते हैं, ना मदरसा कायम कर सकते हैं, ना ख़ुद तकरीर कर सकते हैं, तो इस समाज को कैसे बचाएं। मोटे तौर के ऊपर, सब नहीं पढ़ूंगा इशारा, मोटे तौर के ऊपर तीन तरकीब या तीन चीज़ें ऐसी थीं जो इमाम ने अपनाई हैं कि समाज के अंदर सुधार पैदा हो जाए। नंबर एक, अपना अखलाक, इसी पे 5 मिनट रुकूंगा। नंबर दो, दुआएं। तकरीर नहीं करने दोगे ना, अपने अल्लाह से दुआ तो कर सकते हैं, दो चार लोग होंगे जाके लोगों को बताएंगे। नंबर तीन, मदरसा नहीं बना सकते ना, उस ज़माने में ग़ुलाम और कनीज ख़रीदे जाते थे, बाज़ार से ग़ुलाम लाते थे, कनीज़े लाते थे, पढ़ाते थे, लिखाते थे। जब ये देखते थे कि हाँ ये काम लायक हो गया, कोई बहाना बनाते थे, आज़ाद कर देते थे कि अब जाओ तुम लोग काम करो। लेकिन ये तकरीर है, मजलिस नहीं है, वक्त नहीं है। बस शुरू के दो एक, इमाम का जो किरदार रहा है उस माहौल में कि जब अहले बैत का ये आलम था, आप सोचिए ना, करबला से जब ये काफिला चला है, यजीद और यजीदियों को छोड़िया, इब्ने ज़ियाद को छोड़िया, करबला से कूफा और कूफे से शाम, लंबा रास्ता है ना, तो रास्ते में न जाने कितनी बस्तियां पड़ी हैं, न जाने कितने गांव पड़े हैं। सब नहीं हुआ, बहुत से गांव थे जिन्होंने इस्तकबाल किया है, जिन्होंने लानतें की हैं यजीदियों पर, लेकिन बहुत से गांव ऐसे रास्ते में पड़े जहां आले मोहम्मद के साथ जसारतें की गई हैं। इस माहौल में मेरे मौला ने कैसे हमको दीदार बना के रखा, अपना अखलाक। तो एक छोटी छोटी सुनाता हूं। एक दिन घर से निकले, सुनिए, एक आदमी मिल गया, फसब्बा, इमाम को गाली देने लगा। नौकर चाकर जो थे दौड़े, मतलब इमाम ने कहा महलन कुफू, हटो, कोई इससे भिड़ेगा नहीं। इमाम खुद आए, प्यार से कहते हैं मा सतरान का अक्सर मिन्ना अनका, बहुत सी बातें हम लोगों की हैं जो तुम लोगों को पता ही नहीं है, मतलब तुम्हारी गलती नहीं है, तुमको पता ही नहीं कि हम लोग क्या हैं। अल्लाह का हाजा, कोई ज़रूरत हो तो बताओ, मैं तुम्हारी पूरी कर दूँ। फस्ता है यार रजोल, शर्माने लगा, हम इनको गाली दे रहे थे, ये कह रहे बाबू कोई ज़रूरत हो। इमाम ने अपनी रिदा उसके ऊपर डाल दी, किसी नौकर से कहा जाओ घर से पैसा ले आओ, 1000 दिरहम दे दो। 1000 दिया। रिवायत कहती है उसके बाद जहाँ कहीं इमाम को देखता था चिल्ला के बोलता था अशहदु अन्नका मिन औलाद रसूल, हम गवाही देते हैं वाकई आप औलाद रसूल। गोया इमाम ने यह सलीका सिखाया है, चाहते हो अपने को पहचानवाना, अपना किरदार। एक गवर्नर था मदीने में जिसका नाम था हिशाम इब्ने इस्माइल, नहायत बदतमीज आदमी, नहायत नाकारा, जो हो सका उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को सताने में कोई कसर नहीं छोड़ी। बाद में बर्खास्त कर दिया गया, कोई घोटाले वटाले में फंस गया, बर्खास्त हो गया। हुक्म आया शाम से अब्दुल मलिक का कि इसको मदीने में खड़ा कर दो, पब्लिक से कहो जिसको जिसको सताया है लोग आके अपना बदला ले लें। हमको आपको चांस मिलता तो क्या करते, पहले तो इमामबाड़े से ऐलान होता आओ पंचों मीटिंग होगी, कैसे मारना है क्या करना है, और कुछ मोमिनीन इकट्ठा हो गए। रिवायत कहती है इस हिशाम को मरवान के दरवाजे पे खड़ा कर दिया गया। इमाम को पता चल गया, सदके जाए मौला, दुनिया को पता ही नहीं है कि आप लोग कितने बड़े थे। इमाम अपने घर से निकले, ये वहां खड़ा है सामने, देख के डर गया, खुद कहता है
कि जितना मुझको इमाम सज्जाद से डर था, किसी से डर नहीं था। इमाम वहाँ से निकले, यहाँ कुछ शिया लोग बैठे हैं, आपस में मीटिंग कर रहे हैं, सीधे आए इन लोगों के पास, सिर्फ एक जुमला कहा, देखो क्या हुक्म हुआ, क्या आर्डर है, उससे तुम लोगों से मतलब नहीं है। मैं कहता हूँ कोई आदमी इसको एक जुमला, एक लफ्ज़ कोई बोलेगा नहीं, ये कह के इमाम चले गए। तब तो जान में जान आ गई ना उसके, बच गए। जैसे ही इमाम जाने लगे, दुश्मन, जानी दुश्मन चिल्ला के कहता है, वल्लाहु अअलमु हैसु यजअलु रिसालता, खुदा खूब जानता है अपनी रिसालत किस खानदान में रखे। कुछ लोग इमाम के यहाँ मेहमान आए थे, अल्लाह बस ये आखिरी है। हुक्म ये है मेहमानों के लिए कि अगर कोई बिला बुलाए आ जाए तो शर्माओ मत, जो घर में है ला के रख दो, खाली पानी है खाली पानी रख दो, लेकिन अगर किसी को दावत दो तो तुकुल्लिफल्ला, अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छा इंतज़ाम करो। इमाम के यहाँ कुछ मेहमान आए थे, गर्म के चक्कर में पतीला जो है तनूर के ऊपर था, एक ग़ुलाम हड़बड़ में जल्दी में वो खौलता हुआ पतीला पकड़ के जा रहा था, एक छोटा बच्चा इमाम सज्जाद का था, ये दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा आपको। ये वो कुछ ऐसी हड़बड़ी में था कि वो बच्चा उधर से, ये बेचारा जा रहा था, टकरा गया, वो पूरा खौलता सालन इमाम के बच्चे पे गिर गया, फक्कत अल्लाह, रिवायत कहती है इमाम का बेटा वहीं मर गया। वक़्त तहय्यर अल गुलाम, गुलाम की हालत खराब, परेशान की क्या हो गया हमसे, हालत खराब। इमाम आए, आप बताइए जितने मर्द औरत हैं अगर हमारे साथ ये होता, बहुत शराफत बरतते, इतना तो चिल्लाते हैं ना, अंधे हो देख के नहीं चल सकते, काहे की हड़बड़ी, इतना तो कहेगा ना। इमाम आए, देखा बेटा मर गया है, गुलाम बेचारा परेशान है। इमाम ने देखा उसको, फरमाया कि तुम्हारी गलती नहीं है, तुमने जानबूझ के नहीं किया है। फिर क्या सोचा वो तो इमाम जाने, फरमाया जा, तुम राह खुदा में आज़ाद हो। या रसूल अल्लाह, फरियाद है आपसे, आपकी औलाद कितनी अजीम थी, आपकी औलाद कितनी बुलंद थी, और दुनिया ने ऐसे अजीम लोगों को पहचाना नहीं, कदर नहीं की। उस इमाम के साथ क्या हुआ है वो तो आप समझ ही रहेगा, क्या आखिर में पढ़ा जाएगा। लेकिन एक चीज़ की तरफ मैं मुतवज्जे करता हूँ कि जहाँ रिवायतों में मिलता है चार लोग सबसे ज़्यादा रोने वालों में थे, है ना, उसमें एक नाम किसका है, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का। सवाल, क्यों रोते थे? पानी आता था, याद करके बाप को इतना रोते थे कि रिवायत कहती है मुजाफ हो, नमकीन हो जाता था पानी। एक, बाजार से गुजरते थे, जल्दी जल्दी कसाई अपनी दुकान पर कपड़ा डाल देते थे, और अगर कोई भूल जाता था इमाम रुकते थे, पूछते थे भैया इसको पानी पिलाया है, और जब वो कसाब कहता था साहब हम बगैर पानी पिलाए ज़बाई नहीं करते, तब मेरा मौला तड़प के करबला का रुख करता था और फरमाते थे मगर हाय मेरा बाबा प्यासा। दो एक चीज़ें छोटी छोटी मैं अवाम की सुना दूँ, हाय मेरा बाबा प्यासा मारा। 11 मुहर्रम को जब ये काफिला असीर करके ले जाया गया तो रिवायत कहती है उस तरफ से ले गए जहाँ शुहदा के लाशें रखे हुए थे। अब सुनते रहते, बीवियों ने अपने आप को शुहदा के लाशों पे गिरा दिया। कहते हैं कि इतने में हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम आई, इमाम के लाश मुबारक को दस्ते मुबारक में लिया, आसमान का रुख किया, खुदा हमारी इस कुर्बानी को कबूल फरमा ले।
मैं आपको जो सुनाना चाहता, देखिए आदमी का चेहरा बता देता है कि दिल की हालत क्या है। मैं जो आपको सुनाने जा रहा हूँ, इमाम सज्जाद की हालत सुनाना चाह रहा हूँ, जो जनाब ज़ैनब ने इमाम का चेहरा देख के महसूस किया। हाथ में भाई के लाश को लेके, खुदा हमारी इस अज़ा को कबूल फरमा। इतने में नाके पर इमाम सज्जाद पर नज़र पड़ गई। क्या महसूस किया वो अभी समझ में आ जाएगा। इमाम की लाश को छोड़ दिया और दौड़ के आ गई नाके के पास। बेटा मेरे लाल सैयद सज्जाद, क्या हो रहा है? अपने आप को संभालो। लाल लगा तजूद अन नफ्स, ए बेटा क्या तुम भी साथ छोड़ दोगे? इसका मतलब बताइए क्या हुआ? जज़ाकुम रब्बकुम, इसका मतलब बताइए क्या हुआ? क्या तुम भी साथ छोड़ दोगे? मतलब यानी उस जनाजे को बाप के देख के इतनी तकलीफ हो रही थी, जिसको चेहरे से जनाब ज़ैनब में महसूस किया कि कहीं हार्ट फेल ना हो जाए, तब ना दौड़ के आई, बेटा संभालो क्या तुम भी साथ छोड़ दोगे? चलिए शुरू का तो समझ में आता है कि अभी कल तो शहादत हुई है, लेकिन ये 34 साल कौन रोता है अपने बाप के ऊपर? अब यहां से सवाल है कि इमाम इतना ज्यादा क्यों रोते थे? मैं आ गया, मैं तमाम मसाइल। आप कहेंगे इमाम हुसैन की शहादत, मैं कहूंगा जी, इससे कौन इनकार करता है। लेकिन क्या सिर्फ शहादत वजह थी इमाम की और बाप की? बस इस पर तवज्जो कर ले, खाली यही वजह नहीं थी। तब अली अकबर कौन थे? इमाम हुसैन के बेटे ना। अली असगर कौन थे? वो भी बेटे थे। अली अकबर मैदान में गए, नैजा खाया, बाप पर कुर्बान हो गए। चलिए वो जवान थे, असगर तो चल भी नहीं सकते थे ना, लेकिन बाप के हाथ पे गए, बाप के ऊपर जान कुर्बान कर दी। क्या ये सदमा जिंदगी भर कम है इमाम के लिए कि मैं जिंदा रहा और अपने बाबा की नुसरत न कर सका? ये मैं कहां से लाया हूं? मैं आपको वो रुखसत वाला मंजर सुना, कैसे मंजर पर आ जाता हूं। शायद ये वो कलक था कि सारी जिंदगी इमाम सलामुल्लाह अलैह रोते हैं। रिवायत कहती जनाब ज़ैनब ने कहा कि इमाम हुसैन ने, बहन मैं अपने बेटे से रुखसत होना चाहता हूं। आगे आगे जनाब ज़ैनब है, पीछे पीछे इमाम हुसैन। आए उस खैमे में जो मखसूस था इमाम सज्जाद से। गशी का सा आलम, गफलत का सा आलम, बीबी ने शाना हिलाया, बेटा मेरे लाल उठो, बाप आया है, रुखसत आखिर को आया है। आँख खोल दी। आप बताइए इमाम से ज़्यादा कोई जानता है बाप का एहतराम कैसे होना चाहिए? हाँ, इमाम से ज़्यादा कोई जानता है कि इमाम का एहतराम कैसे होना चाहिए? लेकिन उठने की कोशिश तो की, मगर कमज़ोरी का आलम यह था कि उठ नहीं सके, है ना? कमज़ोरी का आलम यह था कि उठ नहीं सके। इतने में रुख किया, फरमाया फूफी अम्मा ज़रा अपने हाथ का सहारा दे दीजिए तो बाबा के लिए बैठ तो जाऊँ कम से कम। जनाब ज़ैनब के हाथों के सहारे बैठे, गौर से बाप को देखा। क्या हुआ बाबा? जंग। एक एक को पूछना शुरू किया। हजरत का जवाब है मारे गए। मैंने पढ़ा नहीं है कहीं, लेकिन ऐसा लगता है जैसे इमाम हुसैन को अपने बीमार बेटे पे तरस आ गया। ये कब तक पूछते रहेंगे और मैं कब तक बताता रहूँगा मारे गए? शायद सवालों का ये सिलसिला बंद करना चाहते थे। फरमाते हैं बेटा भाई इतना समझ लो मेरे लाल, मेरे और तुम्हारे अलावा कोई, मेरे और तुम्हारे अलावा कोई नहीं। वो इमाम जो उठ के बैठ नहीं सकते थे। रुक किया जनाब ज़ैनब की तरफ, फरमाते फूफी अम्मा एक असा ला दीजिए, फूफी अम्मा एक नैजा ला दीजिए। मेरे लाल असा क्या करोगे?
मेरे लाल नैजा क्या करोगे? फरमाया फूफी अम्मा देख नहीं रही, मेरा बाप अकेला है। फूफी अम्मा मेरा बाप तला, अजा पे तकिया करूंगा, नैजे से बाबा की तरफ से दिफा करूंगा। तड़प गए राम, बेटा तुम्हें मेरे हक की कसम है, बैठ जाओ। तुम्हें कूफे जाना है, तुम्हें शाम जाना है, मौजूद रहे मगर बाप की नुसरत, ये जिंदगी भर कलक होगा कि नहीं होगा। और नकाहत का तो आलम इस हद तक था, सुनाऊं बस आखिरी और आ रहा है काम। आलम ये था कि जब शाम गरीबा दिन में सुन चुके ना, बैठ नहीं पा रहे थे, इन मनहूनों ने खेमों में आग लगाना शुरू की। एक खेमा जला, दूसरा खेमा जला, बीबियां एक खेमे से दूसरे खेमे में, दूसरे से थी, इसलिए कि लोग चल सकती थी। वो इमाम जो चल नहीं सकते थे, वो कहा इन मलहूनों ने क्या क्या किया? सुनते हैं ना, इमाम चल तो सकते नहीं थे, उठ तो, अभी वो सुना रहा हूँ रिवायत इस बिस्तर के बाहर। तो रिवायतें कहती कि इन मलहूनों ने इमाम के नीचे से बिस्तर खींचा। अब मैंने नहीं पढ़ा है कि मैं आपको बता सकूं कि जब किसी के नीचे से बिस्तर खींचा जाता है तो आदमी कैसे पलटता है। मैं एक सेकंड, आखिरी बार, मैं अब उसके बावजूद बिस्तर तक खींच लिया गया, फिर भी इमाम जलते खैमे से निकल नहीं पाए। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है जब सारे खैमे जल गए, देखा एक खैमा आग लगी हुई है, शोले आसमान से बातें कर रहे हैं। मैंने देखा खैमे के सामने एक तवील उल्कामत बीबी आसमान को तकती है, हाथ मलती, बस तमाम कर दिया, आसमान को तकती है, हाथ मलती है। मैं करीब आया, मैंने कहा बीबी कोई बहुत कीमती चीज रह गई है क्या? फरमाया या शेख इन लना अलीलन फिल खैमा, अरे इस खैमे में मेरा एक बीमार रह गया जो चल नहीं सकता, किसी ने मदद नहीं की। रिवायत कहती है बिस्तर तो झिल चुका था, इमाम सज्जाद को कांधों पर लादा, जलते हुए खैमे से इमाम सज्जाद को अपनी पुष्प लाद के, बीबी ज़ैनब